वेलकम टू कंप्यूटर साइंस। ओके, फर्स्ट चैप्टर इज कंप्यूटर सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन। व्हाट इज हैपनिंग, वन मिनट, माय सिस्टम इज लैगिंग, वन मिनट। इसको दोबारा से ओपन करते हैं हम। And then we will start from the beginning. Okay, computer system organization, let's start. Okay, so whatever we are learning in this chapter is component of a computer system, and then memory, bus, mobile system organization, software concepts, concept of an operating system, the execution of program, libraries, cloud computing and parallel computing. Okay, so next is first introduction to the computers. So जैसा कि हम लोगों ने कल बताया था कि what is basic computers operates on, that is input processing output. Here it is described as data processing and information. Now question, what is a computer? So computer is an electronic device that accepts a set of instructions. Okay, that accepts a set of instructions, that is input, in the form of a program. Okay, in the form of a syntax, in the form of commands, it receives a set of instructions which we are called as input or raw material, executes it, that is processing, and then display it to the display the output to the user. Okay, that is meaningful information. Now, where data is defined as raw facts and figures, this data can be organized and processed to transfer it into useful information. Okay, into useful information. Suppose the raw material is there, but on not meaningful form, but in not meaningful form, then after processing we will reshape the data into a meaningful information. So the definition of data is it is raw facts and figures, and the definition of information is as a collection of data which is organized in a particular manner. It is organized or reshaped in a particular manner to generate meaningful or processed data. Okay, now next. Okay, that is basic components of a computer system. So we all know that computer is a combination of hardware and software. Hardware is the thing we can touch, we can see, we can pick up, we can throw. So that is the hardware things, that like motherboard, memory device, monitor, keyboard, mouse, joystick, printer, scanner, whatever else, whichever can be seen with the human eye, or we can feel, we can simply pick it up, we can simply touch it, that is hardware. While the software is a set of programs or instructions. Okay, this is a virtual thing. Okay, software is the key to communicate with the hardware. Simple, suppose a mouse is there. Okay, and I want to work with mouse. Okay, mouse is a hardware, simply some chips and electronic circuits is inside the mouse, and we want to work with it. So how do mouse understand that what instruction I want to give it to it? So the software plays an important role here. The software decode my information, the driver, the software decode my information and passes it to the mouse in the form of electronic signal, in the form of electronic signal, and the mouse hardware simply understand the electronic signal. Means the role of software is to bridging up, okay, to make a bridge between the hardware and the user, a human user. Okay,
So both hardware and software together make a computer work or function. Okay, so basic components of a computer system, we all know that is input, processing, output. And in the section of processing, a central processing unit CPU is there. A central processing unit CPU is there. In other terms, we will simply call it the processor. Okay? A computer comprises of many hardware. It has RAM, hard disk, it has keyboard, mouse, monitor, display, CD driver, printer, scanner, many of them. But the box inside which motherboard, RAM, hard disk is there. CPU is generally, in theoretical language, it is simply a processor which processes the information. All other things which is inside the CPU case box are other hardwares such as motherboard on which all the circuits are implemented, hard drive that is storage, secondary storage, primary memory that is RAM to load all the information into current memory, and CD driver, USB port, buses, etc. So these are things, but inside this diagram, simply understand CPU as processor, input as your input sector, that is any kind of thing that gives an instruction from which we can receive instructions, that is input section. Keyboard, mouse, joystick, camera, touch screen, scanner, whatever it is. It is inside the input section. Output, okay? Output is the section which generates the resultant, any kind of resultant in the form of anything. Text, that is display, okay? Monitor, display, printer, speakers, okay? So which generates the resultant or the output is under output section. Now next is the input unit. Okay, so what is input unit, bachcha? An input unit fetches the input and converts it into binary form. Simply understand what is the binary form. You have to understand this. Suppose I'm an Indian and I met with any Japanese guy, suppose. Okay? I do not know Japanese, and the Japanese guy do not know Hindi or English. Then how we will communicate? How we will communicate? कैसे हम लोग आपस में कम्युनिकेशन करेंगे? एक जापानी गूगल ट्रांसलेटर थ्रू अ ट्रांसलेटर, ठीक है? देन वी नीड समथिंग दैट अंडरस्टैंड बोथ द लैंग्वेज. ओके, एक मैं हूं जिसे केवल हिंदी आती है, एक जापानी आदमी है जिसे केवल जापानी आती है. तो हमको आपस में कम्युनिकेट करना है तो हमको कोई ना कोई चीज ऐसी चाहिए जो दोनों चीज जानती हो, ठीक है? आई एम द पर्सन ए, एक्सक्यूज मी, एक मिनट. ठीक है, आई एम द पर्सन ए, ही इज द पर्सन बी. वी नीड अ ट्रांसलेटर और इंटरप्रेटर और कम्युनिकेटर जो कि मेरी लैंग्वेज को उसकी लैंग्वेज और उसकी लैंग्वेज को मेरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा, ठीक है? तो यानी कि एक बंदा हमको ऐसा चाहिए जो कि ए की लैंग्वेज भी जानता हो, बी की लैंग्वेज भी जानता हो. तो ए की लैंग्वेज को ट्रांसलेट करेगा किसकी फॉर्म में? बी की लैंग्वेज में, और फिर वो बी को ट्रांसफर करेगा, बी उसको प्रोसेस करेगा, उसके बेसिस पे अपना मतलब
जो भी उसका आउटकम है वो देगा, जो भी बी का आउटकम आया उसको फिर ए की लैंग्वेज में वापस ट्रांसफर करके जो है वो कम्युनिकेट करेगा। सेम काम होता है बच्चा यहाँ पर हमारे पास। ये एक इंसान है, सपोज ये अंशु है, ये अंशु है ठीक है, और ये अंशु का लैपटॉप है या हार्डवेयर है ठीक है। अब क्या होगा कि ये जो लैंग्वेज जानता है, ये जानता है इंग्लिश ठीक है, और ये जो लैंग्वेज जानता है, ये लैंग्वेज जानता है केवल बाइनरी। अब बाइनरी लैंग्वेज का मतलब, क्योंकि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस केवल दो चीज़ बच्चा जानती है, जीरो और वन। मीन्स इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस केवल दो चीज़ जानती है कि मुझे या तो इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है, सॉरी थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, मुझे या तो इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है या इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल रही। समझ आया कि वन है मींस पावर मेरे लिए ऑन है, इलेक्ट्रिसिटी ऑन है, या मेरे लिए पावर ऑन नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी ऑन नहीं है ठीक है। ये केवल यही बाइनरी जानता है, बाई मतलब टू। तो ऐसी चीज तो केवल दो लेटर्स पर, दो सिंबल्स पर वर्क कर रही है, दो बिट्स पर वर्क कर रही है, वो बाइनरी लैंग्वेज। इसे हम मशीन लैंग्वेज के फॉर्म में भी जानते हैं, मशीन इन द सेंस ऑफ आवर कंप्यूटर, ये हमारी मशीन लैंग्वेज भी है ओके। तो अब क्वेश्चन ये है कि इंग्लिश को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कौन करे, क्योंकि अंशु केवल इंग्लिश जानता है, उसका कंप्यूटर केवल मशीन लैंग्वेज जानता है, बाइनरी लैंग्वेज जानता है। तो वी नीड समथिंग दैट इज आर प्रोग्रामिंग सेगमेंट ठीक है। आपका जो भी प्रोग्रामिंग सेगमेंट है वहां वो ये रोल में आता है। अब इसमें कोई भी प्रोग्रामिंग सेगमेंट यानी कि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आप देखेंगे, उसके थ्रू डेवलप किया हुआ सॉफ्टवेयर कम्युनिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, इसके लिए कम्युनिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा सॉफ्टवेयर। अब वो सॉफ्टवेयर हम लोग किसमें सीखेंगे बनाना बच्चा, पाइथन में, हमारी लैंग्वेज है पाइथन ठीक है। ये कोई भी आपकी लैंग्वेज हो सकती है जो आपने कई बार सुनी है, सी, सी प्लस प्लस, जावा, सी शार्प, और भी बहुत सारी लैंग्वेज आपने जो सुनी है, उसके थ्रू आप इसको वर्क कर सकते हैं। अब आती है बात, हम जो चल रहे थे इनपुट डिवाइसेस पर। अब इनपुट डिवाइसेस यहाँ पर जो है सिस्टम का जो प्रोसेसिंग है इसको समझिए। ये अंशु का कीबोर्ड है, ध्यान से समझेंगे, बहुत ही मजेदार चीज है। ये उसके सीपीयू में लगा हुआ है, ये उसका सीपीयू का बॉक्स है ठीक है, कुछ इस तरीके का बॉक्स हो गया, पावर बटन हो गई, रिस्टार्ट बटन हो गई, इस तरीके का लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ भी लिखा हुआ है ठीक है। HP लिख दिया, चलो ठीक है। ये इसका कीबोर्ड है। अब ध्यान से देखना कीबोर्ड में यहाँ पर आपको, सॉरी जूम हो गया, एक मिनट, ये आपके सामने है, यहाँ पर आपको मिलेगा A लिखा हुआ। अब इसने प्रेस किया A, ध्यान से समझेंगे इस बात को। कीबोर्ड पे अंशु अपना नाम लिखना चाहता है जिसका पहला लेटर है A। अब ये जो ए है वो यहां से ट्रांसफर होके इस सीपीयू में जाएगा ठीक है, लेकिन इसमें से तो केवल इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी, समझ रहे हो आप यहां पर, ये जो वायर है, जो कनेक्शन है, इसमें से केवल इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी। यानी कि ऐसे में ये कैसे समझेगा कि भाई एक क्या को, ये ए ही दबा रहा है, ये बी नहीं दबा रहा या ये सी नहीं दबा रहा, समझ रहे हो ना। तो इसके लिए हमारे पास एक डिकोडेड इंफॉर्मेशन होती है जो कि हम अपने अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, इसको डिकोड करेगा। वो डिकोड का काम कौन करेगा, इस कीबोर्ड का ड्राइवर, जिसको हम सॉफ्टवेयर भी जानते हैं ठीक है। कीबोर्ड का ड्राइवर वो इसको सोर्स स्टेशन पर ही एक एक डिकोडेड इंफॉर्मेशन में, इन द सेंस ऑफ, समझिए कि इसके
मशीन लैंग्वेज इक्विवेलेंट में, इसके मशीन लैंग्वेज इक्विवेलेंट में ट्रांसफर कर देगा, और ये वही मशीन लैंग्वेज इक्विवेलेंट यहाँ से आपका ट्रांसफर करेगा, और वहीं से ये ट्रांसफर होके यहाँ पे ये समझ जाएगा ओ ए, सर आपका आवाज कट कट के आ रहा है। मेरा आवाज कट कट के आ रहा है। कोई बात नहीं बच्चा, अच्छा थोड़ा सा ये ये सब नेटवर्क नेटवर्क का प्रॉब्लम है। ये मैं यूट्यूब पे स्ट्रीम भी कर रहा हूँ, साथ ही साथ क्लास सेशन खत्म होने के बाद आप उसे वहां से भी एक्सेस कर सकते हैं। मैं लिंक शेयर कर दूंगा इसका, ठीक है? तो हालांकि ओके इसमें तो सर समझ में आ रहा है, विजुअल से क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। यस सर ओके गुड। तो वही कि इनपुट डिवाइस अब क्या कर रही है, वो इनपुट डिवाइस आपकी उसको पहले क्या कर रही है, बाइनरी फॉर्म में फेच कर ले रही है, मशीन फॉर्म में, जो कि आपके कंप्यूटर के द्वारा डायरेक्टली अंडरस्टूड है, ठीक है? कंप्यूटर के द्वारा डायरेक्टली अंडरस्टूड है। अब ये क्या होते हैं, दीज डिवाइसेस एक्सेप्ट इनपुट फ्रॉम द यूजर एंड कन्वर्ट इट इनटू अ फॉर्म दैट कैन बी अंडरस्टूड बाय द कंप्यूटर, बाइनरी फॉर्म में। और यहाँ ये बता रहा है कि बाइनरी केवल दो ही चीज जानती है, ऑन स्टेट या ऑफ स्टेट, वन फॉर ऑन जीरो फॉर ऑफ, हाई लो, ठीक है? वोल्टेज में, इलेक्ट्रिसिटी में ऑन या ऑफ, और बाइनरी फॉर्म में वन और जीरो, जो कि समझते हैं। तो इनपुट सेक्शन हमारा ये काम करेगा, सम ऑफ द इनपुट डिवाइसेस आर दिस। कीबोर्ड से हम है, माउस से है, लाइट पेन भी होता है, आजकल आप उसे टच पैन के फॉर्म में भी जानते हैं, ओएमआर सीट्स जो रीड करता है, ओएमआर हो गया, स्मार्ट कार्ड को रीड करता है, जैसे कि स्मार्ट कार्ड को आपने देखा होगा एटीएम में, वो स्मार्ट कार्ड मैग्नेटिक टेप होता है, उसको रीड करता है। बार कोड आपने किसी भी मॉल में स्कैन करते हुए देखा होगा, क्यूआर कोड तो आजकल सब जगह आप पेमेंट यूपीआई वगैरह में देख ही रहे हैं। बायोमेट्रिक्स रीडर भी होता है, टच स्क्रीन होता है, माइक होता है उससे जाता है, वेबकैम या कैमरा होता है। तो ये सम ऑफ द एग्जांपल्स हैं जो कि आपके इनपुट डिवाइसेस में होते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट इज प्रोसेसिंग यूनिट। ओके, अब ये जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, ये एक्चुअली में तीन चीजों से मिलकर बनी होती है, ये ध्यान से समझेंगे। पहला है अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, दूसरा है कंट्रोल यूनिट, और तीसरा है रजिस्टर्स, ठीक है? सीपीयू को आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि क्योंकि सेंट्रल प्रोसेसर है, हमारा प्रोसेसर है, जो कि आप समझते हैं एएमडी का, इंटेल पावर्ड, i3, ये सब बोलते हैं ना, ये सब प्रोसेसर्स के वर्जन या प्रोसेसर्स होते हैं। तो जो प्रोसेसर है उसके अंदर तीन चीजें बच्चा होती हैं, पहला एएलयू, दूसरा सीयू, और तीसरा रजिस्टर्स। अब क्योंकि यहाँ पर इन्होंने इसको ब्रेन से कंपेयर किया है, ह्यूमन ब्रेन से कंपेयर किया है, तो इसको इस तरीके से समझाएंगे कि हमारा जो ब्रेन है वो एक्चुअली में क्या क्या काम करता है, वही काम हमने यहाँ पे सीपीयू को पढ़ा दिया। हम अपनी मैपिंग किस तरीके से करते हैं, देखिए हमारा ब्रेन क्या करता है, हमारी बॉडी का जितना भी हार्डवेयर है, ठीक है? हमारी बॉडी का हार्डवेयर क्या क्या हो गया बताइए, ह्यूमन बॉडी का हार्डवेयर क्या क्या हो गया? हाथ, पैर, दिल, लीवर, फेफड़े, ये सब बॉडी के हार्डवेयर हो गए, ठीक है? इनको कंट्रोल कौन करता है? हमारा ब्रेन। अगर वो ब्रेन के हिस्से से, आपने केस सुना होगा, अगर वो ब्रेन किसी पर्टिकुलर शरीर के हिस्से या हार्डवेयर को, मैं हार्डवेयर टर्म यूज कर रहा हूँ क्योंकि कंप्यूटर के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, तो वो हिस्सा उस इंसान का पैरालाइज हो जाता है। सुना होगा आपने कि सपोज किसी के यस कमर से सर नीचे का पैर का काम नहीं करते, क्यों? क्योंकि ब्रेन उनको अब कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। पैर है लेकिन वो चल नहीं पा रहा, क्यों? क्योंकि ब्रेन उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा। लेफ्ट साइड है लेकिन पैरालाइज हो गया है, यही होता है। तो यानी कि ब्रेन का मेन काम है कि आपकी पूरी बॉडी को कंट्रोल भी कर रहा है, ठीक है? तो वो काम हमारा हो गया बच्चा कंट्रोल यूनिट का, कि कंप्यूटर्स के अंदर, यानी ये कंप्यूटिंग, कंप्यूटर का मतलब एक पूरा सेटअप जिसमें इनपुट आउटपुट स्टोरेज प्रोसेसिंग सब कुछ
वो है उनके बीच के कम्युनिकेशन चैनल, सॉफ्टवेयर ड्राइवर, उन सारी प्रोसेस को ये कंट्रोल करता है कि कोई इसमें छूटे नहीं. एंड इट आल्सो कंट्रोल्स द फ्लो ऑफ डेटा फ्रॉम इनपुट डिवाइस टू मेमोरी एंड फ्रॉम मेमोरी टू आउटपुट डिवाइस. जैसे कि हमारा ब्रेन कंट्रोल भी करता है पूरा शरीर को, कंट्रोल सिग्नल्स हमारा ब्रेन भी छोड़ता है, ठीक है ना, नर्वस सिस्टम हम जिसे बोलते हैं, ठीक है. उसी तरीके से कंट्रोल सिग्नल्स कंप्यूटर में होते हैं, प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर. तो सेकंड जो ये है कंट्रोल यूनिट, ये पूरा सब कुछ जो भी फ्लो है डेटा का, कंप्यूटेशन का, सब कुछ ये कंट्रोल करेगा. एक चीज हो गई जैसे हमारा ब्रेन करता है. सेकंड चीज हमारा ब्रेन करता है कि हम कोई भी चीज प्रोसेसिंग करते हैं, ठीक है. सपोज हमने बोला 2 + 2, तो हम तुरंत बोलेंगे कि 4. क्यों? क्योंकि हमारे ब्रेन ने उसको प्रोसेस किया, कैलकुलेट किया. तो यानी कि जो भी काम प्रोसेसिंग का है, ठीक है, कैलकुलेशन का है, यानी कि मेहनत वाला काम है, वो सारा काम ALU करेगा, अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, ठीक है. अरिथमेटिक ऑपरेशंस, लॉजिकल ऑपरेशंस, ये जो भी ऑपरेशंस है परफॉर्म करेगा. यानी कि कंट्रोल यूनिट क्या है, वो मैनेजर है, वो सारा काम देखेगा कि सही चल रहा है या नहीं चल रहा, कौन सा डेटा कहाँ से कहाँ जा रहा है, सब कुछ मेरे कंट्रोल में है या नहीं है, वो मैनेजर है. लेकिन मेहनत कौन करेगा? ALU करेगा. जो भी कंप्यूटिंग कौन करेगा? ALU करेगा. कैलकुलेशंस कौन परफॉर्म करेगा? ALU करेगा. अब क्योंकि कैलकुलेशन परफॉर्म करने के लिए हमें कुछ मेमोरी की भी जरूरत होती है, क्योंकि हम जो क्या करते हैं, जब भी हम अपने ब्रेन में कोई भी चीज करते हैं तो कुछ चीजों की हमें मेमोरी की भी जरूरत होती है. तो वो जो तीसरी चीज है वो है रजिस्टर्स. ये हमारी हाई स्पीड टेम्परेरी स्टोरेज है, मेमोरी है, जो कि CPU के अंदर ही इनबिल्ट कर दी जाती है. अब इसका जो रीजन है वो मैं आपको एक बहुत ही सिंपल से एग्जांपल से आपको बता देता हूँ. सिंपल से एग्जांपल से आपको बता देता हूँ. हमारा व्हाइट बोर्ड कहाँ है, ये रहा. सपोज 329 + 87 आपको ऐड करना है, सिंपल कैलकुलेशन. बताओ बच्चों कैसे करोगे? बताओ. हाँ प्लस कर लेंगे। हाँ कैसे करोगे? मैं 11th क्लास के स्टैंडर्ड से नहीं पूछ रहा, मैं 3 क्लास के स्टैंडर्ड से पूछ रहा हूँ कि इस को कैसे आप प्लस करोगे. सबसे पहले क्या करेंगे? सबसे पहले 9 और 7 को ऐड कर नाइन देंगे। और सेवन को ऐड करेंगे, क्या आएगा? सही है, सही लिख रहा हूं मैं? सर कैरी होगा सर। ये वन जो है वो कैरी होगा. कहां पर कैरी होगा? इसमें. तो यानी कि 1 + 2 3 + 8 11 का वन. अब यहाँ पे देखो ये 3-way प्रोसेसिंग बन गया. एक तो इस मेमोरी को, इस वन को होल्ड करने के लिए मेमोरी चाहिए, ठीक है. फिर 1 + 2, ये एक बार में एक ही को जोड़ेगा. 1 + 2 आया 3. अब इस 3 को टेम्पररीली होल्ड करने के लिए भी मेमोरी चाहिए, तभी तो आप 3 + 8 करेंगे. समझ में आ रहा है बच्चा? यस सर। तो ये जो टेम्पररीली होल्ड करने के लिए चीजें हैं, इसी के लिए आपको CPU में रजिस्टर्स की जरूरत होती है, जो कि हाई स्पीड मेमोरी है. यही कि यही कैलकुलेशन आपके फिनिश कर देती हैं. यही आपके हाई स्पीड आपकी मेमोरी है, जिनको आप रजिस्टर्स के नाम से जानते हैं. रजिस्टर समझ में आया, CU समझ में आया और ALU समझ में आया, किसका क्या रोल है समझ आया? अरे हाँ तो बोल दो. यस हाँ सर। ओके यस सर। ठीक है. सो नेक्स्ट इज आर आउटपुट यूनिट सेगमेंट. अब आउटपुट यूनिट सेगमेंट के बाद, अच्छा पहले मेमोरी यूनिट इन्होंने दिया है, तो मेमोरी यूनिट में भी 3 तरीके की अब मेमोरी होती है. आपको समझा देता हूँ, इसके लिए मुझे बोर्ड पर वापस जाना होगा. मेमोरी में आपने सबसे पहले बच्चा देख लिया रजिस्टर्स, ठीक है. अब रजिस्टर्स जो है वो इनसाइड CPU ही है,
ठीक है, सो इट इज अ पार्ट ऑफ सीपीयू। अब मेमोरी यूनिट आती है। मेमोरी यूनिट में जो हमारी मेन मेमोरी होती है, ठीक है, मेन मेमोरी या प्राइमरी मेमोरी जिसे आप बोलिएगा, ये होती है हमारी रैंडम एक्सेस मेमोरी, RAM। ठीक है, नाम आपने सुना होगा रैंडम एक्सेस मेमोरी। मींस आप जो भी टास्क अपने कंप्यूटर में कर रहे हैं उसको जो स्टोर कर रहा है वो किस में कर रहा है, मेन मेमोरी में। अभी जैसे आप देख रहे हैं ये मेरा कंप्यूटर स्क्रीन है, इसमें OBS स्टूडियो खुला हुआ है, वाइट बोर्ड खुला हुआ है, गूगल क्रोम खुला हुआ है, विंडोज एक्सप्लोरर खुला हुआ है और पावर पॉइंट खुला हुआ है। ये 6 या 5 एप्लीकेशंस खुली हुई हैं। ये एप्लीकेशंस में कुछ डेटा है, हर एक में कुछ प्रोसेसिंग हो रही है, उस प्रोसेसिंग को स्टोर किस में करना है, उस चीज़ों को स्टोर किस में करना है, तो वो है मेन मेमोरी। मेन मेमोरी क्योंकि वो प्रोसेसिंग में आपको हेल्प करेगी, ठीक है। मेन मेमोरी से रिलेटेड ही आपके साथ में एक होती है कैश मेमोरी। अब ये कैश मेमोरी का आपको कंसेप्ट में समझा देता हूँ। इट इज ए टाइप ऑफ प्राइमरी मेमोरी आल्सो, मीन्स ये टेम्परेरी मेमोरी होती है। ये भी क्या होता है, ये सीपीयू है, प्रोसेसर है मान लीजिए, और ये मेमोरी है हमारी, ये प्रोसेसर है, इसी के अंदर रजिस्टर्स है। रजिस्टर्स मेमोरी बहुत फास्ट होती है, लेकिन ये इसका साइज बहुत लेस होता है। रजिस्टर्स का साइज बहुत ही लेस होता है, रैम का साइज बड़ा होता है, GB में मिलती है आजकल तो, लेकिन प्रोसेसर की स्पीड बहुत हाई होती है। और रैम की स्पीड प्रोसेसर की कंपैरेटिवली स्पीड लो होती है, ठीक है। यानी कि जब तक रैम में मान लीजिए 10 यूनिट काम करना है, ठीक है, और इसने मान लीजिए 2 यूनिट इसको भेजी, ठीक है, 2 यूनिट इसको भेजी और रैम जो है 8 यूनिट बची, तो रैम अगले जब तक 8 यूनिट को इसको भेजेगा, ये 2 यूनिट को करके और खाली बैठा होगा, क्योंकि तो इसकी स्पीड बहुत हाई है, इसकी स्पीड बहुत हाई है और रैम की स्पीड बहुत लो है, कंपेरेटिवली लो है। हार्ड डिस्क से तो रैम की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन प्रोसेसर के मुकाबले रैम की स्पीड कम होती है, डेटा को प्रोसेस करने की या सेंड करने की या यूज करने की, जो भी है। तो इस गैप को, इस स्पीड के गैप को चैनलाइज करने के लिए हमारे पास एक मेमोरी होती है, दैट इज कैश मेमोरी। तो कैश मेमोरी क्या है, एक तरह का स्टोरेज है कि भाई एक आदमी से दूसरे आदमी को सामान जाना है, ये आदमी खाली बैठा है, ये आदमी तो ये क्या करता है, इससे कुछ लेके इसमें बैठा रहता है, ठीक है। ये रैम से स्पीड इसकी तेज होती है और प्रोसेसर से कम होती है, यानी कि रैम से थोड़ी सी तेज स्पीड कैश की होती है, तो ये बीच में एक ब्रिज का काम करता है कि रैम के और प्रोसेसर की जो स्पीड है उसके बीच में ब्रिज का काम करेगा, यानी कि रैम से डेटा कैश में जाएगा और कैश से प्रोसेसर में जाएगा, तो उससे क्या है स्पीड को थोड़ा सा मेंटेन किया जा सकता है, ठीक है। देखो आपका कंप्यूटर साइंस आप पढ़ रहे हैं, तो कंप्यूटर साइंस के 2 मेन गोल हैं जिनसे हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करते हैं। पहला है एक्यूरेसी, ये पैरामाउंट है। पैरामाउंट का मतलब इससे बड़ा कुछ भी नहीं है, आप कितनी भी तेज कर दीजिए, लेकिन अगर 2 और 2 आप 5 दिखा रहे हैं तो वो आपका कंप्यूटर डब्बा है, उसको उठा के तीसता में फेंक दीजिए, ठीक है। तो सबसे पैरामाउंट चीज है एक्यूरेसी, यानी एक्यूरेसी तो आपको 100% करनी है। और दूसरा जो हमारा फैक्टर होता है वो होता है स्पीड, यानी कि टाइम। जितने कम टाइम में आप एक्यूरेट आंसर देंगे आपका कंप्यूटर की प्रोफिशिएंसी उतनी ही ज्यादा होगी, उतना ही आपका कंप्यूटर का प्रोफिशिएंसी अच्छा होगा, तो ये होती है स्पीड। तो वही स्पीड को चैनलाइज करने के लिए यहाँ पर कैश मेमोरी दी गई, जिससे कि थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जल्दी प्रोसेस हो जाती है, तो वही कैश मेमोरी है, ठीक है। ओके सो इसको हम यहाँ पर फिर से पढ़ लेते हैं कि ये क्या कह रहा है। मेमोरी यूनिट
ठीक है, इट इज यूज्ड एज स्टोरेज यूनिट फॉर प्रोग्राम एज वेल। सो फर्स्ट इज रैंडम एक्सेस मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी। आपके लिए ये रीड और राइट मेमोरी है। अब यहाँ पर दो ऑप्शंस बच्चा आपके सामने समझ में आ रहे हैं, एक है रीड और एक है राइट। अब यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है कि रीड क्या है राइट क्या है। रीड का मतलब आप यहाँ पर समझिए कि रीड का मतलब मेमोरी में डेटा जा रहा है और राइट का मतलब मेमोरी से डेटा आ रहा है। सॉरी उल्टा मैं बोल गया, रीड का मतलब मेमोरी से डेटा आ रहा है, मेमोरी से डेटा रीड करना है, जैसे कोई किताब है उससे आपको रीड करना है, यानी कि उससे आप पढ़ रहे हैं। और राइट का मतलब आप उसमें लिख रहे हैं, तो यानी कि ये है इस तरीके से। राइट का मतलब मेमोरी में डेटा जा रहा है और रीड का मतलब मेमोरी से डेटा आ रहा है, तो दोनों ही काम होते हैं। आप मेमोरी में स्टोर भी करते हैं, उससे फैच भी करते हैं, तो रीड राइट मेमोरी है। इट इज पॉसिबल टू बोथ रीड फ्रॉम मेमोरी एंड राइट टू मेमोरी विद इन रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी के अंदर। इट इज यूज फॉर प्राइमरी स्टोरेज इन कंप्यूटर टू होल्ड द एक्टिव इंफॉर्मेशन, रिमेंबर एक्टिव इंफॉर्मेशन। जैसे कि हमने बताया कि 5 एप्लीकेशंस मेरे कंप्यूटर में खुली हुई है, तो उनसे रिलेटेड एक्टिव इंफॉर्मेशन को और डेटा को वो रखेगा। रैम इज अ वॉलेटाइल मेमोरी। द टर्म वॉलेटाइल कम्स कि अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी या पावर शट ऑफ हो जाता है, इन द केस पावर फेलियर, ठीक है, सो ये आपका जो भी डेटा रैम में होगा वो वैनिश हो जाएगा, उड़ जाएगा, साफ हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, यानी कि ये अपना कंटेंट लूज कर लेगा जैसे ही पावर स्विच ऑफ होगा, इंटरप्ट होगा या जो भी डिस्टरबेंस होगा, ठीक है। तो वॉलेटाइल टर्म यहीं से आया, वॉलेटाइल का मतलब इसमें डेटा अब नहीं रहेगा, ये खत्म हो जाएगा। तो ये तो हो गया एक्टिव मेमोरी के लिए। अब आता है द टर्म रीड ओनली मेमोरी। अब ये जो रीड ओनली मेमोरी है बच्चा, ये है आपके लिए रोम। आप जब कंप्यूटर ऑन करते हैं, फर्स्ट टाइम जब सिस्टम ऑन करते हैं, मतलब पावर बंद होने के बाद, तो आपके जो कंप्यूटर का हार्डवेयर इंफॉर्मेशन है, ठीक है, कंप्यूटर का जो मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स है, वो क्रॉस चेक होता है, ठीक है। मान लीजिए आपके सिस्टम जो इंस्टॉल्ड है, जो इंफॉर्मेशन इंस्टॉल्ड है, उसके बेसिस से आपके सिस्टम का आर्किटेक्चर और जो भी मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स है वो रीड करता है, आपका सिस्टम प्रोसेसर रीड करता है। अब प्रोसेसर रीड क्यों करता है, क्वेश्चन ये है, तो प्रोसेसर रीड इसलिए करता है ताकि उसे पता चल जाए कि वो कितने बिट को एक साथ प्रोसेस कर पाएगा। सपोज आपके पास 32 बिट का आर्किटेक्चर है या 64 बिट का आर्किटेक्चर है, इसका मतलब सिंपल सिंपल है कि आपका सीपीयू एक बार में 32 बिट्स या 64 बिट्स जो है प्रोसेस कर सकता है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपका जो मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स है, जो कि कंप्यूटर स्टार्टअप के टाइम पे हार्डवेयर चेकिंग के टाइम पे लोड होती हैं, वो आपकी रोम में स्टोर होती है। इट इज ए परमानेंट मेमोरी, ठीक है, और केवल रीड ओनली मेमोरी है। मैन्युफैक्चर ही इसको राइट करता है, यूजर इसको राइट नहीं करता। द डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस आर प्लेस्ड इन द रोम एट द टाइम ऑफ मैन्युफैक्चरिंग एंड इट कैन नॉट बी चेंज्ड देयर आफ्टर। इट इज स्लोअर देन रैम बट इट इज यूज्ड टू होल्ड सर्टेन एसेंशियल इंस्ट्रक्शन टू चेक बेसिक हार्डवेयर कंपोनेंट, ठीक है, कि आपके पास है कि नहीं बूटिंग प्रोसीजर टू लोड ऑपरेटिंग सिस्टम। अब ऑपरेटिंग सिस्टम आप क्या होता है, विंडोज एंड्रॉयड जो भी है उसको चेक करता है, होगा, और जो भी फ्रिक्वेंटली नीडेड फंक्शंस है उसकी कमांड्स इसमें लिखी होती हैं। तो ये रैम हो गया और रोम हो गया, और कैश मेमोरी हमने आपको बता ही दिया है कि इट इज आल्सो अ सीपीयू मेमोरी, हाई स्पीड मेमोरी पीयू, लेकिन मेमोरी यूनिट का पार्ट है, इन ऑर्डर टू स्पीड अप एक्सेस टू डेटा एंड इंस्ट्रक्शन स्टोर्ड इन रैम। क्या होगा, स्पीड अप करना है डेटा और इंस्ट्रक्शंस को रैम के रेस्पेक्ट। तो ये मेमोरी यूनिट हो गया। मेमोरी यूनिट का एक पार्ट और है, दैट इज स्टोरेज। स्टोरेज में आपका सेकेंडरी स्टोरेज आएगा, यानी कि परमानेंट मेमोरी आपको हो गया। ओके, एंड देन आउटपुट यूनिट। जिस तरीके से इनपुट यूनिट होती है,
प्रोसेसिंग हो गई, मेमोरी हो गई, नाउ आउटपुट यूनिट. आउटपुट यूनिट इज फॉर्म्ड बाय द आउटपुट डिवाइसेस. अब आउटपुट डिवाइसेस क्या क्या है? VDU, विजुअल डिस्प्ले यूनिट. आजकल ये सिंपली डिस्प्ले पैनल्स है, ठीक है. ये किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, पैनल ऑफ डिस्प्ले किसी भी फॉर्म में आपको मिल सकते हैं, जैसे टेलीविजन का स्क्रीन, TFT, LCD, LED, ठीक है. ये हो गया प्रिंटर, स्पीकर. स्पीकर भी हमारे ऑडियो को आउटपुट ही तो कर रहा है, ठीक है. ये जो किस की जो भी है. इसके अलावा प्रिंटर्स में इन्होंने कई तरह के प्रिंटर्स का टाइप बताया, जैसे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, जो कि नॉर्मली आप टिकट्स पे देखते हैं. आपने कोई टिकट या कूपन अगर कहीं लिया होगा तो वो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का टाइप होता है. इंक जेट, डैश डॉट, बबल जेट और लेजर, ये आपने स्कूल्स में अपने घरों पर ये देखा होगा. ये बेसिक्स आउटपुट डिवाइसेस है. ये हो तो आज के लिए हम बच्चा इतना ही रखते हैं, और कल से फिर हम सेकेंडरी मेमोरी और ऑपरेटिंग सिस्टम आगे जो भी आएगा उसको कवर करेंगे. तो आज इतने में कोई डाउट हो तो बच्चों पूछें, क्लियर करें, समझ में आया होगा. यस सर. ओके गुड. कोशिश करें कि अटेंडेंस आपकी पूरी रहे, और जैसे ही ये होगा हम आपको नोट्स देंगे, वो आपको अपने नोटबुक में लिखने होंगे, आंसर शीट्स करने. तो आज के लिए कॉल ऑफ करते हैं. नेक्स्ट आज थर्सडे, नेक्स्ट सैटरडे को हमारी क्लास है, एट द सेम टाइम 9:20 वी विल जॉइन.